तो हे गाइस व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू वीडियो। गाइस आज के इस वीडियो में अनबॉक्स करने वाला हूँ एक ऐसे स्मार्टफोन को जो कि गाइस अंडर 40,000 में आपको देखने को मिल जाता है। और गाइस जो ब्रांड है वो है गाइस OnePlus। तो आप ये गैस कर सकते हो वो कौन सा है, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। गाइस वो है OnePlus का लेटेस्ट 9R, जिसमें कि आपको 5G सपोर्टेड के साथ में फ़ोन देखने को मिलता है। अनबॉक्सिंग आपको इसमें वीडियो लास्ट में देखना है, वीडियो को एंड तक आपको सबके बारे में आपको सारे पता चल जाएगा कि इस बॉक्स में क्या क्या है, क्या क्या फीचर्स है इसके, सब आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। बढ़ते हैं गाइस वीडियो की तरफ। सो गाइस चलिए आज की अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले आपको OnePlus का 9R का ऐसा कुछ बॉक्स देखने को मिल जाता है जिसमें साइड में लिखा रहता है OnePlus 9R 5G। गाइस क्योंकि ये 5G है और यहाँ पे आपको OnePlus की ब्रांड मतलब नेम थोड़ी और यहाँ पे 9R का एक ब्रांड देखने को मिल जाता है। थोड़ा पीछे की तरफ एक स्पेसिफिकेशन दी रहती है जो कि आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखने में पता चलने वाली है पूरी। तो सबसे पहले बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ। सो सबसे पहले बॉक्स ओपन करने पर आपको एक फोन देखने को मिलता है साइड में। सबसे पहले आपको एक चार्जर देखने को मिल जाता है 65 वाट का, क्योंकि गाइस ये 65 वाट सपोर्ट करता है, जो कि इस पे लिखा रहता है वायर चार्ज। दिख रहा होगा गाइस आपको, फोकस हो चुका है। तो लीड देखने को मिल जाती है इसके साथ में, जो केबल होती है USB Type-C चार्जिंग केबल देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले तो आपको कुछ कार्ड देखने को मिल जाते हैं OnePlus 9R की तरफ से, जिसमें आपको एक रेड केबल कार्ड देखने को मिल जाता है। पता नहीं कि इसका क्या यूज़ है, बताऊंगा मैं आपको बाद में। अब गाइस इसमें आपको एक ट्रांसपेरेंट कवर देखने को मिल जाता है जिसके ऊपर लिखा रहता है OnePlus की जो नेम है, टैग है, नेवर सेटल्ड। तो ये कुछ देखने को मिलता है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी इसकी। देखो ऐसे कुछ आवाज़ आ रही है और इधर पीछे की तरफ ऐसे है। तो पहले अपन इसे फिट कर लेते हैं गाइस। लो गाइस अब इसके अंदर ये स्मार्टफोन फिट हो चुका है। अब कुछ बात कर लेते हैं OnePlus 9R के बारे में। गाइस ये है जो वेरिएंट है वो 8GB रैम और 128GB रोम वाला है, जिसके अंदर आपको लैक ब्लू कलर देखने को मिल रहा है सामने, और इसमें आपको बहुत सारे ऑलरेडी कलर देखने को मिलते हैं। तो आप चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सभी की लिंक प्रोवाइडेड है गाइस। तो इस पहले आपको साइड पोर्ट डिजाइन दिखाने के लिए ये पर कवर को रिमूव कर देते हैं, फिर वापस लगा लेंगे। तो सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पे एक बटन देखने को मिलता है जो कि साइलेंट ऑन ऑफ करने के लिए है, और यहाँ पे गाइस आपको एक ऑन ऑफ करने के लिए बटन देखने को मिल जाता है। इधर चेंज करें तो एक स्पीकर और USB Type-C चार्जिंग पोर्ट, और यहाँ पे आपको सिम डालने वाला, और साइड में बात करें तो ये वॉल्यूम अप डाउन का बटन देखने को मिल जाता है। और तो आप डिज़ाइन देख सकते हैं गाइस कितनी स्लिम है। यहाँ पे आपको एक नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन देखने को मिल जाता है, और तो ये देखो कितनी अच्छी डिज़ाइन है इसका, और एकदम स्लिम सेट है गाइस। 9R वन ऑफ द बेस्ट स्मार्टफोन OnePlus का गाइस, मेरे को सबसे अच्छा स्मार्टफोन लगता है। तो सबसे पहले मैं इसको कवर को लगा लेता हूँ। इसके कवर को लगाने के बाद में कुछ ऐसी डिज़ाइन हो जाता है, और ये थोड़ा सा हैवी वेट का नहीं है, ज़्यादा इसमें वेट भी नहीं है, थोड़ा हल्का सा लग रहा है मुझे तो। और जिसके बिग हैंड्स है उसके हाथ में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो यार मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। अब इसको ऑन करते हैं। ऑन करने पे आप देख सकते हैं यहाँ फ़ोन ओपन हो रहा है। सो गाइस यहाँ पे अब अपन जो स्मार्टफोन है वो ओपन हो चुका है। अब देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा स्मूथ वर्क कर रहा है, क्योंकि इसकी जो खासियत है वो ये है कि गाइस इसकी जो डिस्प्ले है वो है गाइस 120 हर्ट्ज़ की एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि जब आपको इतना अच्छा इसमें जो एक्सपीरियंस देखने को मिलता है गाइस, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा आपको इसके अंदर। आप गेमिंग करते हैं या फिर कोई भी वर्क करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथनेस देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं जो इसकी हुड है, जो इसके अंदर कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है। इसके अंदर गाइस लेटेस्ट वर्जन है वो है Android 11 के अंदर, जो कि मैं आपको सेटिंग्स में जाकर दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको बता रहा है Android 11 इसके अंदर गाइस सपोर्टेड करता है। तो Android 11 इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो Android 11 आपको इसके अंदर देखोगे, इसके अंदर Android 11 इंस्टॉल आता है। इसके प्रोसेसर के तरफ चलते हैं। जो इसके अंदर जो प्रोसेसर है वो है गाइस एकदम गेमिंग प्रोसेसर, क्योंकि इसमें गाइस स्नैपड्रैगन का 870 स्नैपड्रैगन का कोलकॉम स्नैपड्रैगन का 870G लगा हुआ है, जो कि गाइस काफ़ी ज़्यादा आपको गेमिंग एक्सपीरियंस अच्छा प्रोवाइड करा सकता है। आपको एक अच्छी लेवल की गेमिंग एक्सपीरियंस करनी है तो काफ़ी ज़्यादा सही स्मार्टफोन है, और जिसका प्रोसेसर है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल भी है। तो आपको गेमिंग करनी है अच्छे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी गेमिंग कर सकते हैं गाइस इसके स्मार्टफोन से। अब गाइस मैं आपको लेकर चलता हूँ इसके कैमरा सेटअप की तरफ। गाइस जो इसका फ्रंट कैमरा है, जो इसका फ्रंट कैमरा दिख रहा है आपको, वो है गाइस 16 मेगापिक्सल का, जो कि वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी इसकी फोटोज देखते हैं। आप स्क्रीन के सामने फोटोज देख सकते हैं। इस बैक कैमरा की सेटअप की बात करें तो ड्यूल कैमरा सेटअप इसके अंदर नहीं है, इसके अंदर क्वाड कैमरा सेटअप है, जो ये 48 मेगापिक्सल का इसका जो मेन कैमरा है वो है। 5 मेगापिक्सल का इसके अंदर डेप्थ कैमरा है, जो कि आपको फोकस करने के लिए हेल्प करता है, प्लस 2 मेगापिक्सल इसके अंदर मोनोक्रोम कैमरा है, जो कि आपको ब्लैक एंड व्हाइट फोटोज लेनी होती है, बैकग्राउंड को ब्लैक और सामने वाला पर्सन जो सब्जेक्ट होता है वो कलर्ड हो, तो ये इसके अंदर वो भी सिस्टम है। और यहाँ पे आपको फ्लैश लाइट देखने को मिल जाती है, और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। पीछे आपको OnePlus का ब्रांड देखने को मिल जाता है। मेरे को काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन लगा ये। अब इसकी जो खासियत है वो ये है कि जो इसके अंदर चार्जर है वो 65 वाट का है। तो इसके अंदर गाइस आप इस फ़ोन को चार्ज कर सकते हो, वो भी 39 मिनट्स में फुल चार्ज हो जाता है। 1 से लेकर 100 तक 39 मिनट्स में फुल चार्ज फ़ोन हो जाता है गाइस। अब गाइस काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे ये। तो आप इसे परचेस करना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक आप दी हुई है,
तो आप इसे वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं। इसके और भी वेरिएंट्स आते हैं, उन्हें भी आप चेकआउट कर सकते हैं। सो आई होप गाइस आज की जो वीडियो थी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो गाइस मेरे को ये पड़ा था 38,999 रुपीज़ का। आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक प्रोवाइडेड है, आप वहाँ से जाके इसे परचेज कर सकते हैं। सो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों को शेयर करो। मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस गाइस इस चैनल पे लाते रहता हूँ। आई होप आपको ऐसी वीडियोस और चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बता देना। मैं जैसी वीडियो बताओगे आप वैसी वीडियोस मैं आपके लिए लाते रहूँगा। मैं मिलता हूँ ऐसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।